नमस्ते बच्चों एजुकेशनल क्वीज मेनिया इस चैनल पर आप सभी का स्वागत है आज हम इस वीडियो में कक्षा पांचवी इस पाठ का संपूर्ण स्वाध्याय पढ़ने वाले हैं। प्रश्न पहला निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखो एक समानार्थी शब्द किसे कहते हैं उत्तर जिन शब्दों का अर्थ समान होता है उन्हें समानार्थी शब्द कहते हैं, जैसे सूर्य चंद्रमा चांद और पुस्तक, किताब आदि। दो, पुस्तकते शब्द, शब्द एक दूसरे का विरोधी अर्थ सूचित करते हैं उन्हें विरुद्धार्थी शब्द कहते हैं जैसे प्रकाश अंधकार कच्चा पक्का दाया, बाया, आदि प्रश्न दूसरा निम्नलिखित शब्दों के समानार्थी शब्द लिखो एक आख का समानार्थी शब्द है नेत्र दो पुष्प का समानार्थी शब्द है फूल तीन चारपाई का समानार्थी शब्द है खटिया चार वृक्ष का समानार्थी शब्द है पेड़ पांच केश का समानार्थी शब्द है बाल छ सवेरा का समानार्थी शब्द है सुबह सात पंछी का समानार्थी शब्द है पक्षी आठ द्वार का समानार्थी शब्द है दरवाजा नौ अलंकार का समानार्थी शब्द है आभूषण दस घर का, 11, का समानार्थी शब्द है गृह ग्यारह अवकाश का समानार्थी शब्द है विश्राम बारह अव्वल का समानार्थी शब्द है प्रथम तेरह आकाश का समानार्थी शब्द है आसमान चौदह ईश्वर का समानार्थी शब्द है भगवान पंद्रह उपवन का समानार्थी शब्द है बगीचा सोलह किसान का समानार्थी शब्द है क्रूशक सत्रह गवाह का समानार्थी शब्द है साक्षी अठारह घोषणा का समानार्थी शब्द है ऐलान प्रश्न तीसरा निम्नलिखित शब्दों के विरुद्धार्थी शब्द लिखो एक छोटा का विरुद्धार्थी शब्द है बड़ा दो खुला का विरुद्धार्थी शब्द है बंद तीन आगे कविुद्धार्थी शब्द है पीछे चार ठंडा कविधार्थी शब्द है गरम पांच अधिकुदार्थी शब्द है कम ऊपर, शब्द है नीचे, सात दिन कविधार्थी शब्द है रात आठ सुखी कविरुदार्थी शब्द है दुखी नौ सुगंध विरुद्धार्थी शब्द है दुर्गंध दस अगला कविरुद्धार्थी शब्द है पिछला। ग्यारह आलसी कविरुद्धार्थी शब्द है मेहनती बारह ईमानदार कविरुद्धार्थी शब्द है बेईमान। तेरह कठोर कविरुद्धार्थी शब्द है कोमल चौदह कमजोर कविरुद्धार्थी शब्द है ताकतवर पंद्रह कृतज्ञता का विरुद्धार्थी शब्द है कृतज्ञता सोलह खुशी का विरुद्धार्थी शब्द है उदासी सत्रह गर्मी का विरुद्धार्थी शब्द है सर्दी अठारह डॉक्टर का विरोधार्थी शब्द है मरीज प्रश्न चौथा निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर विरुद्धार्थी शब्द लिख कर दो एक बर्फ कैसी होती है उत्तर है ठंडी आग कैसी होती है उत्तर है गेंद कैसी होती है? छोटी। फुटबॉल कैसा होता है उत्तर है बड़ा तीन सूरज कब निकलता है उत्तर है सुबह चांद कब निकलता है उत्तर है रात में चार दिन में क्या होता है उत्तर है उजाला रात में क्या होता है उत्तर है अंधेरा पांच इनाम मिलने पर हमें क्या होता है उत्तर है खुशी डांट पड़ने पर हमें क्या होता है उत्तर है दुख प्रश्न पांचवा कोष्टकों में दिए हुए शब्दों के समानार्थी शब्द लिखकर वाक्य पूर्ण कीजिए एक लड़का डैश आया उत्तर है। घर। दो, मैं जाता हूं पाठ विद्यालय तीन मित्र ने मुझे डैश दी उत्तर है भेंट चार किसी का लड़का डैश न हो उत्तर है अपाहिज पांच राजा डाइडैश हुआ उत्तर है खुश छ, बस्ते में है, उत्तर है किताब प्रश्न छठा रिक्त स्थानों में कोष्टक में दिए हुए शब्द का विरोधार्थी शब्द लिखो एक दरवाजा डाइडैश है उत्तर है खुला घर डायडैश है उत्तर है बड़ा तीन तुम मेरे डायडैश हो उत्तर है पीछे चार यहाँ डायड है, है डायडैश है उत्तर है नीचे प्रश्न सातवा कोष्टकों में दिए हुए उचित समानार्थी शब्द चुनकर रिक्त स्थानों में लिखिए एक प्रसिद्ध का समानार्थी शब्द है मशहूर दो व्यायाम का समानार्थी शब्द है कसरत तीन अलंकार का समानार्थी शब्द है आभूषण चार स्वार्थ का समानार्थी शब्द है मतलब पांच पपीहा का समानार्थी शब्द है चातक छ चा, अवसर का समानार्थी शब्द है मौका सात नो का समानार्थी शब्द है राजा आठ स्थान का समानार्थी शब्द है जगह प्रश्न आठवा कोष्टकों में दिए हुए उचित विरोधार्थी शब्द चुनकर रिक्त स्थानों में लिखिए एक कठोर का विरुद्धार्थी शब्द है कोमल दो डॉक्टर का विरुद्धार्थी शब्द है मरीज तीन क्षमा का विरुद्धार्थी शब्द है दंड चार नम्रता का विरुद्धार्थी शब्द है उद्दंडता पांच मिलना का विरुद्धार्थी शब्द है बिछुड़ना छ हर्ष का शब्द है शोक। तो बच्चों, इस प्रकार आज हमने कक्षा विषय हिंदी पाठ समान विरुद्ध इस पाठ का संपूर्ण स्वाध्याय पढ़ा है अगर यह वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ यह वीडियो अपने मित्रों में जरूर शेयर करें ताकि उन्हें भी इस वीडियो का लाभ मिल सके थैंक यू